जय श्री कृष्ण बच्चों। आज की वीडियो में आपको नर्सरी क्लास के सिलेबस के जितने भी टॉपिक्स होते हैं जैसे कि अल्फाबेट्स, नंबर्स और हिंदी वर्णमाला के सभी स्वर और व्यंजन, तो ये सारी जानकारियां आपको एक ही वीडियो में मिलने वाली है। इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना बच्चों, और जितनी भी चीजें हैं आपको अच्छे से दोहरानी है और याद करनी है और देखनी भी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक है इंग्लिश अल्फाबेट। ए से जेड तक के सभी लेटर्स को अल्फाबेट्स कहते हैं। कैपिटल लेटर्स ए, बी, सी, डी, ई, एफ, जी, एच, आई, जे, के, एल, एम, एन, ओ, पी, क्यू, आर, एस, टी, यू, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड। अब हम बच्चों स्मॉल लेटर की प्रैक्टिस करेंगे, तो अच्छे से रिपीट करिएगा। ए, बी, सी, डी, ई, एफ, जी, एच, आई, जे, के, एल, एम, एन, ओ, पी, क्यू, आर, एस, टी, यू, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड। तो इस तरह से सारे लेटर्स कंप्लीट हुए। अब हम दोनों लेटर की प्रैक्टिस करेंगे। ए, बी, सी, डी, ई, एफ, जी, एच, आई, जे, के, एल, एम, एन, ओ, पी, क्यू, आर, एस, टी, यू, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड। तो बच्चों, इस तरह से आपने दोनों लेटर्स की प्रैक्टिस की। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम नंबरों की प्रैक्टिस करेंगे 1 से 100 तक। तो शुरू करते हैं। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 0, 10, 1, 1, 11, 1, 2, 12, 1, 3, 13, 1, 4, 14, 1, 5, 15, 1, 6, 16,
17 17, 18 18, 19 19, 20 20, 21 21, 22 22, 23 23, 24 24, 25 25, 26 26, 27 27, 28 28, 29 29, 30 30, 31 31, 32 32, 33 33, 34 34, 35 35, 36 36, 37 37, 38 38, 39 39, 40 40, 41 41, 42 42, 43 43, 44 44, 45 45, 46 46, 47 47, 48 48, 49 49, 50 50, 51 51, 52 52, 53 53, 54 54, 55 55, 56 56, 57 57, 58 58, 59 59, 60 60, 61 61, 62 62, 63 63, 64 64, 65 65, 66 66, 67 67, 68 68, 69 69, 70 70, 71 71, 72 72, 73 73, 74 74, 75 75, 76 76, 77 77, 78 78, 79 79, 80 80, 81 81, 82 82, 83 83, 84 84, 85 85, 86 86, 87 87, 88 88, 89 89, 90 90, 91 91, 92 92, 93 93, 94 94, 95 95, 96 96, 97 97, 98 98,
99. 100 100. तो बच्चों इसी तरह से आपको सारे नंबर्स को तैयार करना है और लर्न करना है। नंबरों की प्रैक्टिस अच्छे से करना बच्चों। आइए आगे बढ़ते हैं। अब हम हिंदी वर्णमाला के सभी स्वरों और व्यंजनों का अभ्यास करने जा रहे हैं। तो आपको सही उच्चारण करना है बच्चों और ठीक तरह से दोहराते हुए आपको याद करना है। अ से अ तक को स्वर और क से ज्ञ तक के अक्षरों को व्यंजन कहते हैं। अ से अनार अ। आ से आम आ। ई से इमली ई। ई से ई। ऊ से उल्लू उ। ऊ से ऊन ऊ। री से ऋषि री। ए से एड़ी ए। ऐ से ऐनक ऐ। ओ से ओखली ओ। औ से औरत औ। अंग से अंगूर अंग। अहमने खाली। तो इस प्रकार से बच्चों सभी स्वरों का उच्चारण करना है आपको, जैसे कि अ आ ई उ री ए ऐ ओ औ अंग अह। ये सभी स्वर कहलाते हैं हिंदी वर्णमाला के। अब हम व्यंजनों का अभ्यास करेंगे जो कि क से ज्ञ तक होते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। क से कबूतर क। ख से खरगोश ख। ग से गमला ग। घ से घर घ। अंगमन खाली, क्योंकि अंग से कोई वर्ण नहीं होता। च से चरखा च। छ से छतरी छ। ज से जहाज ज। झ से झंडा झ। इया मन खाली, इया से भी कोई वर्ण नहीं होता। ट से टमाटर ट। ठ से ठठेरा ठ। ड से डमरू ड। ढ से ढक्कन ढ। ड़ से बाण ड। त से तरबूज त। थ से थर्मस थ। द से दरवाजा द। ध से धनुष ध। न से नल न। प से पतंग प। फ से फल फ। ब से बकरी ब। भ से भालू भ। म से मछली म। य से यज्ञ य। र से राम र। ल से लड्डू ल। व से वन व। श से शलजम श। श से षटकोण श। स से सड़क स। ह से हिरण ह। छ से क्षत्रिय छ।
त्र से त्रिशूल, त्र त्र। ज्ञ से ज्ञानी, ज्ञ ज्ञ। तो ये हुआ हमारा क से ज्ञ तक के सभी व्यंजनों का अभ्यास। आपको इसी प्रकार से सारे अभ्यास करने हैं बच्चों। अब हम पार्ट्स ऑफ बॉडी के बारे में प्रैक्टिस करेंगे कि हमारे शरीर के सभी अंगों को क्या क्या कहते हैं बच्चों। हेड, हेड मीन्स सिर। हेयर, हेयर मीन्स बाल। फोरहेड, फोरहेड मीन्स माथा। फेस, फेस मीन्स चेहरा। आईज, आईज मीन्स आंखें। नोज, नोज मीन्स नाक। ईयर, ईयर मीन्स कान। लिप, लिप मीन्स ओठ। टंग, टंग मीन्स जीभ। टीथ, टीथ मीन्स दांत। माउथ, माउथ मीन्स मुंह या मुख। chin, chin means ठुड्डी। eyebrow, eyebrow means भौं। eyelash, eyelash means बरौनी। neck, neck means गर्दन। shoulder, shoulder means कंधा। arm, arm means बाह। elbow, elbow means कोहनी। eyelid, eyelid means पलक। chest, chest means छाती। पुरुषों की छाती को chest कहते हैं। hand, hand means हाथ। wrist, wrist means कलाई। cheeks, cheeks means गाल। eyeball, eyeball means आंखों के बीच की पुतलियां। stomach, stomach means पेट। waist, waist means कमर। knee, knee means घुटना। leg, leg means पैर। finger, finger means हाथों की उंगलियां। toes, toes means पैरों की उंगलियां। thigh, thigh means जांघ। navel, navel means नाभि। armpit, armpit मध्ये काख। hill, hill means एड़ी। तो इसी प्रकार से सभी जो पार्ट्स ऑफ बॉडी है उनको पहचान के लर्न करिए और सीखिए। बच्चों, इस वीडियो में हमने शुरुआत में ही लेटर्स की प्रैक्टिस की थी। तो लेटर्स सीखने के बाद से आपको उन सभी लेटर्स, सभी अल्फाबेट्स के साउंड की प्रैक्टिस करनी है। हम प्रैक्टिस करेंगे अल्फाबेट फोनिक साउंड। A for apple, A. B for ball, B. C for cow, C. D for dog, D. E for elephant, A. F for frog, F. G for grapes, G. H for hand, H. I for ink, E. J for joker, J. K for kite, K. L for lotus, La. M for mango, Ma. N for nose, Na. O for orange, O. P for parrot, Pa. Q for quail, Quack. R for rabbit, Ra. S for sheep, Sa. T for tree, Ta. U for
for umbrella, a. V for van, v. W for var, v. X for Xmas tree, x. Y for yak, y. Z for zebra, z. तो बच्चों इसी तरह से सारे साउंड्स को आप याद करिए और वीडियो को दोबारा रिवर्स करके देखिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करना बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।